तो देखिए, अक्सर हमने ये महसूस किया है कि जब हम कंप्यूटर पे ऑडियो रिकॉर्डिंग करते होते हैं या वीडियो रिकॉर्डिंग करते होते हैं या ज़ूम मीटिंग करते होते हैं, तो साउंड में कुछ डिस्टरबेंस मालूम होता है, कुछ शोर सुनाई देता है या आपकी इको सुनाई देती है और कभी-कभी तो सीटियाँ बजने लगती हैं। इन प्रॉब्लम्स को कैसे दूर करें, इसी के बारे में मैंने छोटा-सा वीडियो बनाया है, क्योंकि मैं भी इस किस्म की प्रॉब्लम से काफ़ी परेशान हो चुका हूँ। अब चूँकि मैं ये सीख चुका हूँ, तो मैं चाहता हूँ उन लोगों को भी सिखा दूँ, जो इस प्रॉब्लम से परेशान। तो इस प्रॉब्लम को कैसे दूर करेंगे, इसी के बारे में आगे मैं आपको बताऊँ। तो सबसे पहले देखिए, आप अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पे जाएँगे। हो सकता है वहाँ पे कंट्रोल पैनल का आइकन आपको नज़र आए, तो इसको क्लिक कर दीजिएगा। और अगर बाई चांस आपने इसको सेव नहीं किया हुआ है अपने डेस्कटॉप पे, तो आप सर्च बार में जाइएगा और वहाँ पे कंट्रोल पैनल टाइप कर दीजिए, तो आपको कंट्रोल पैनल खुल जाएगा। तो जब आप कंट्रोल पैनल पे जाके क्लिक करेंगे, या तो ये स्क्रीन वहाँ पे ओपन होगा, और या ये स्क्रीन ओपन होगा। तो यहाँ पे आप साउंड देखेंगे कहाँ पर है, और साउंड को जाके क्लिक करेंगे। अगर आपको ये स्क्रीन नजर आए, तो यहाँ आप साउंड पे क्लिक करें। इसके बाद ये स्क्रीन खुलेगा और यहाँ साउंड के अंदर ये लास्ट में मैनेज ऑडियो ऑप्शन है। तो मैनेज ऑडियो डिवाइसेस, इसको भी मैं आपको और एक्सपेंड करके दिखाता हूँ। अब देखिए, आपको यहाँ पे क्लियर नजर आ रहा होगा मैनेज ऑडियो डिवाइसेस, इसको हम क्लिक करते हैं। उसको जब क्लिक करेंगे, तो ये स्क्रीन खुल जाएगा। तो इस स्क्रीन में ये देखिए, यहाँ पे रिकॉर्डिंग ऑप्शन है, इसे क्लिक करिए। तो अब आपका ये स्क्रीन खुलेगा। यहाँ पे सबसे ऊपर आपको नजर आएगा माइक्रोफोन एरे, इसको जाके क्लिक करिए, ये देखिए ग्रीन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे प्रॉपर्टीज लिखा हुआ नजर आएगा, इस प्रॉपर्टीज को जाके क्लिक करिए। अब आपका ये स्क्रीन खुल जाएगा और यहाँ पे आप देखेंगे ये सेकंड ऑप्शन लिसन है, इस लिसन को जाके क्लिक करिए। तो लिसन को जब आपने क्लिक करा, तो आपको ये स्क्रीन खुला हुआ नजर आएगा। अगर यहाँ पे देखिए ये टिक किया हुआ है, लिसन टू दिस डिवाइस, तो इसको दोबारा क्लिक कर दीजिए। तो ये जो देखिए, यहाँ क्लिक नजर आ रहा था और ये ब्लू नजर आ रहा था, अगर आप दोबारा इसको क्लिक कर देंगे तो ये हट जाएगा। ये हटने के बाद आप ओके पे जाके क्लिक कर दीजिए। तो देखिए, यहाँ नीचे ये ओके नजर आएगा, इस ओके को पहले अप्लाई करिए और फिर इसे ओके कर दीजिए। तो पहले अप्लाई को आप क्लिक करेंगे, अप्लाई ये अब ब्लैंक हो जाएगा। और यहाँ पे अब इस पे आपको लाइन नजर आएगी ओके पे, तो ये ओके को क्लिक कर दीजिए। अब वापस कर आप इस स्क्रीन पर पहुंच जाएंगे ओके करने के बाद, यानी आपका काम हो गया, आपकी सेटिंग चेंज। तो अब आप टेस्ट करके देखेंगे, तो आपकी वो जो इको थी, वो अब आपको सुनाई नहीं देगी। तो देखिए, ये था सलूशन इस प्रॉब्लम। तो उम्मीद है आपको ये सलूशन पसंद आया होगा और आपने ट्राई किया होगा। अगर आप कामयाब हुए हैं, तो अपने दोस्तों को भी शेयर करिए, ताकि उनकी प्रॉब्लम भी दूर